तो दोस्तों यूएसए का रेलवे लाइन देखो, दोनों तरफ घर है और बीच में से इस तरह जो है ट्रेन जा रहा है। आप लोग देख सकते हैं, बहुत डेंजरस है ना ये। बच्चे लोग भी बीच में आ सकता है और इसमें जो है एक्सीडेंट का ख़तरा बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह का रेल लाइन के बारे में आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। और इन लोगों के बारे में आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना भाई, कैसे ये रेल लाइन जो है वहाँ के लोगों ने लेके गया वहाँ पे, और शेयर करो दबा के इस